हेलो मिस गुड़िया। आपके लिए प्यार भरी एक शायरी है, गौर कीजिएगा कि जब खामोश आंखों से बात होती है तो ऐसे ही मोहब्बत की शुरुआत होती है। कि जब खामोश आंखों से बात होती है तो ऐसे ही मोहब्बत की शुरुआत होती है। तेरे ही ख्यालों में खोए रहते हैं, कि तेरे ही ख्यालों में खोए रहते हैं। न जाने कब दिन और कब रात होती है, कि न जाने कब दिन और कब रात होती है। आई लव यू गुड़िया।